और गाइस ये नर्स के साथ होता है कुछ अजीब। पता नहीं इस बिल्ली को कहां से गुब्बारा मिल गया, ये तो फुलाने ही लगी और इसमें भर रही है ऑक्सीजन और ये फूट जाता है अचानक। तुम्बाला तुम्बा तुम्बाला गाइस जो भी हमारे देश से प्रेम करता है वो जरूर चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करेगा।